नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर अनमोल कुमार। दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथी की एक ऐसी दवा बताने जा रहा हूं जो प्रत्येक तरह के किसी भी तरह के खांसी में बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, उस दवा का नाम है जस्टिसिया अडाटोड्डा, जो जो कि भारतीय औषधि है। और यह बसाक, आप लोगों ने नाम सुना होगा, बसाक का जो पत्ता हम लोग कहते हैं। दोस्तों, यह एक सर्ब्स है जो भारत में पाया जाता है और यह भारत में प्रत्येक जगह आपको मिल जाएगा। दोस्तों, ये बसाक जो है जिसे जस्टिसिया अडाटोड्डा कहा जाता है, ये दवा दोस्तों प्रत्येक तरह के, हर एक तरह के किसी भी प्रकार का अगर आपको खांसी हो तो उसमें ये दवा दी जा सकती है और यह बहुत ही लाभकारी दवा है। दोस्तों, यह ब्रोंकाइटिस के केसेस में, अस्थमैटिक कंडीशंस में, होपिंग कफ में हर जगह काम करता है। और इसका जो लक्षण है वो किसी भी प्रकार के खांसी में और जुकाम में ये बहुत ही प्रभावशाली दवा है। दोस्तों, जब आपको ड्राई कफ हो और आपके स्टेरनम के पास कंस्ट्रिक्शन, खिंचाव बहुत ज़्यादा, जैसे जकड़न महसूस हो, आपको लगे कि कफ के चलते एक जकड़न सी है हमारे छाती में, तो वैसे लक्षणों में ये बहुत ही कारगर है। दोस्तों, जस्टिसिया ये दवा आपके कफ को बाहर निकालता है, आपके कफ को, ड्राई कफ को ढीला करता है और या आपके कफ को निकाल फेंकता है। दोस्तों, अगर आपको बहुत दिन से जुकाम है, सर्दी जुकाम है, नज़ला जो बहुत ज़्यादा पक गया है, जिसमें गाढ़ापन आ गया है और वो खांसी का रूप ले चुका है, ऐसे कफ में भी ये बहुत ही कारगर है। दोस्तों, अगर आपकी खांसी पुरानी हो गई है, वहाँ पर भी जस्टिसिया एक महत्वपूर्ण दवा है। और यह जब आपको कफ होता है और सफोकेशन जैसा लगता है, आप सही से सांस इन आउट नहीं कर पाते हैं, ब्रीदिंग इन जब आप करते हैं, जब आप गहरी सांस लेते हैं तो आपको जैसे कि सफोकेशन महसूस होने लगता है, आप बेहतर नहीं महसूस करते, वैसे लक्षणों में ये दवा बहुत ही कारगर है। दोस्तों, जस्टिसिया को आप किसी भी तरह के खांसी में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि इसका डोज क्या होगा। दोस्तों, जस्टिसिया अडाटोड्डा क्यू मदर टिंचर में आपको लेना है। 20-20 बूंद 3 बार 4 चम्मच सुसुम पानी में मिला कर लें। ल्यूक वार्म वाटर में अगर आप इसे लेते हैं तो आपको यह बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएगा और आपको बहुत जल्दी किसी भी तरह के खांसी में आपको लाभ देगा। तो दोस्तों, ये था जस्टिसिया अडाटोड्डा के बारे में। प्लीज़ like and share my video and please subscribe my channel. Thank you.